والصلاه والسلام على النبي الامي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون عزیزان گرامی میں نے آپ کو بہت سی زحمتوں میں مبتلا کیا ہے اور میں اس مسلسل تشریف آوری کا اور اس اخلاص سماعت کا شکر گزار ہوں جن مسائل پر اب تک گفتگو ہوئی اور جس موضوع پر گفتگو کرتے ہوئے اس آخری تقریر میں اپنے تلخی سے فکر کو پیش کرنا مقصود ہے اس میں زیادہ تر اس بات کا لحاظ رکھا گیا کہ ہم نہ صرف اپنے موقف کی وضاحت کریں بلکہ یہ تمنا مضمر تھی کہ اسلام و اسلامیات و اسلامی نظریہ حیات پر لکھنے والے اگر کسی فکر صحیح سے متصل ہوتے اور اگر اپنے مختلف مضامین کو وہ مربوط کر سکتے اور کسی ایک فارمولا کے ساتھ اس فکر کا آغاز ہوتا جو انجام تک ان کا ہم آہنگ رہتا تو یقیناً یہ موضوع اس دور میں نہایت دلچسپ ہو جاتا اور نوجوانوں کے لیے بڑی حد تک ممد و معاون حیات ہوتا مگر جیسا کہ میں نے پہلی تقریر ہی سے واضح کرنا شروع کیا کہ اس فکر میں تسلسل نہیں ہے اسلامی نظریہ حیات کا تقاضا یہ ہے کہ وہ تقویٰ سے شروع ہو کر تقویٰ پہ ختم ہو جائے ہدن للمتقین سے شروع ہو اور پھر اس جنت پہ جا کے ختم ہو جس جنت کی تعریف یہ ہے اعدت للمتقین تقویٰ یعنی اپنی آپ حفاظت اپنی نگرانی تقویٰ یعنی وہ کوشش جہاں انسان صیانت ذات سے کام لے حفاظت ذات کا خیال رکھے اسی حفاظت ذات میں اس کی دنیاوی اور دینی ترقیاں مضمر ہیں اسی حفاظت ذات میں وہ چاہتا ہے کہ اس کی ظاہری زندگی اور باطنی زندگی ہم آہنگ ہو جائیں
يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, ان کو فقط حیات دنیا کے ظاہر کا علم ہے. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ غَافِلُونَ, یہ انجام سے, اس کے باطن سے, اس کے آخر سے, اس کی چھپی ہوئی چیزوں سے غافل ہیں, غفلت ہے. کوشش اس امر کی کرنی چاہیے کہ انسان ظاہر سے باطن حیات تک پہنچے. اگر صرف الفاظ ہیں تو پھر معانی کو ڈھونڈنے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر صرف لفظیں ہی مقصود ہیں تو معانی کی کیا ضرورت ہے؟ اور اگر معانی مراد ہے تو لفظ کی بھی ضرورت ہے, معانی کی بھی ضرورت ہے, تاکہ انسان ہر شے کی حقیقت تک پہنچے, ہر شے کے انجام و آخر کار تک پہنچے, اور یہ طے کرے کہ ہماری زندگی فقط جسمی نہیں ہے, عقلی بھی ہے. ہماری زندگی فقط ظاہری نہیں ہے, باطنی بھی ہے, حقیقی بھی ہے. اور اس اعتبار سے زندگی کے اس رخ کو کہ جس کو حیات عقلی, حیات روحی, حیات فکری, حیات شعوری, حیات باطنی کہتے ہیں, اگر کسی نے نہیں پہچانا تو یقیناً وہ بڑی غفلت ہے. اور جتنی کتابیں لکھی جاتی ہیں ان ساری کتابوں میں صرف یہ ظاہری پہلو ہے زندگی کا, ظاہری پہلو ہے زندگی کا. اگر انبیاء کو پیش کیا تو ان کے ظاہری پہلو کو پیش کیا, اگر دین کو پیش کیا تو دین کی ظاہری صورت کو پیش کیا, اگر حقائق کو قرآن مجید سے لینے کی کوشش کی تو ظاہری الفاظ تک آ کر رک گئے, باطن تک پہنچنے کی کوشش نہ کی, اور اگر کسی نے کوشش کی تو نکتہ چینی کی کہ آپ تو اعماق تک جانا چاہتے ہیں, آپ تو فکر کی غواصی کرنا چاہتے ہیں جس کی قرآن اجازت نہیں دیتا. بہرحال مقصد گفتگو یہ ہے کہ حیات جہاں تک قوت دراکہ کے ساتھ, اور جب تک اس قوت دراکہ کی کوئی عملی تاثیر موجود ہے انسان زندہ ہے. میرے اس جملے پر پھر غور کیجیے, انسان کی حیات دراکہ کے عملی پہلو کی کوئی صورت جب تک باقی ہے, اگرچہ اس کو موت آ چکی ہو, وہ زندہ ہے, وہ زندہ ہے. نہیں کافر کے لیے قرآن نے کہا سورہ روم, کافر کے لیے قرآن نے کہا یوم تقوم الساعۃ یقسم المجرمون, جب قیامت قائم ہوگی تو مجرم قسم کھا کھا کے کہیں گے ما لبثوا غیر ساعۃ, دنیا میں تو ہم کچھ دیر ہی رہے, دنیا میں تو ہم کچھ دیر ہی رہے, بہت کم رہے, ما لبثوا غیر ساعۃ, ہم شاید ایک ساعت رہے ہوں دنیا میں. وَكَذَلِكَ كَانُوا يُؤْفَكُونَ, اور اسی طرح سے وہ الزام تراش رہے تھے. قال الذين اوتوا العلم والايمان, محشر میں صاحبان علم جواب دیں گے, صاحبان ایمان جواب دیں گے, قد لبستم فی کتاب اللہ الى یوم البعث, تمہاری زندگی تو کتاب الہی میں محشر تک تھی. قال الذين اوتوا العلم والايمان لقد لبستم فی کتاب اللہ الى یوم البعث, فَهَذَا يَوْمِ الْبَعْثِ, یہ ہے محشر کا دن, اور یہاں تک تمہاری زندگی تھی کتاب الہی میں. کافر کی زندگی ہے, کافر کی, کہ تم کو تو قیامت تک جینا ہے, یعنی موت نے تمہارے جسم کو ہٹا لیا, مگر جس جس کو تم گمراہ کر کے مر گئے اور اس نے جس جس کو گمراہ کیا وہ سب تمہارے نام اعمال میں ہے جو کھلا ہوا ہے, جو تمہاری زندگی ہے, وہ تمہارا نام اعمال کھلا ہوا ہے. اگر کسی کو تم نے راستہ دکھلایا,
किसी की हिदायत की और उसने किसी की हिदायत की, तो जब तक ये सिलसिला हिदायत बाकी है वो तुम्हारे आमाल में है, तुम्हारे नामे आमाल में है। قد لبستم فی کتاب اللہ الی یوم البعث, तुमको तो जिंदगी किताब इलाही में महशर तक मिली है, महशर तक। इसलिए किसी के किसी अमल को वो नेक हो या बद मुख्तसर ना समझना। अगर मुतासिर कर रहा है वो अमल तो गर्दाब बना रहा है, हल्के बना रहा है, और फिक्र इंसानी को जहां तक मुतासिर करता जाएगा वहां तक असरात उसके अपने लिए एक सजा एक जजा को तजवीज करते रहेंगे। इसलिए इरशाद हुआ कि मुजरिम की जिंदगी जब महशर तक है तो मोमिन का जिक्र क्या है, वल्लज़ीन हाजरू फी सबीलिल्लाह सुम्मा कुतलू औ मातू, जिन्होंने हिजरत की अल्लाह की राह में वो कत्ल हो गए या मर गए, لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا, अल्लाह उनको रिस्क हसन अता करता है अगरचे उनको मौत आई हो। ये बहस पर गौर कीजिए, وَالَّذِينَ هَاجَرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ قُتِلُوا أَوْ مَاتُوا, वो कत्ल हो जाए या मर जाए अगर हिजरत है राह हक में तो रिस्क हसन है, और रिस्क हसन सिवा शहीद के किसी को नहीं मिलता। लौ तसबन الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون, पुश्तगाने राह खुदा को मुर्दा न समझना, जिंदा है इसलिए कि अपने रब की इंदियत में रिस्क पा रहे हैं। वह महाजिर जो अल्लाह की राह में कत्ल हो जाए या मर जाए रिस्क पाता है। दोनों को मिलाइए तो पता चलेगा कि जो कत्ल हो जाए या मर जाए वो दोनों हालतों में शहीद है, बशर्ते के रहे हक में हिजरत हो। हिजरत की वो मंजिल कि आप किसी मकाम पर बैठे हुए हो लेकिन आपकी फिक्र अगर बुराइयों से अपने आप को बचा रही है और नेकी की राह की तरफ जा रही है, अगर आप शर से बच रहे हैं खैर की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, अगर आप नफ्स अम्मारा से लड़ रहे हैं और नफ्स नातिक़े कुदसिया से इर्तिबात चाहते हैं, अगर आप ये चाहते हैं कि किसी सूरत हवा वो हवस से आप बचें और अल्लाह के महबूब बंदों से करीब तर हो जाएं, तो यही तो वो मंजिल है कि ये मोहब्बत आपको शहादत की मंजिल पर फाइज करती है। अलाउ मम माता अलाउ हुब आल मोहम्मद माता शहीदा, तो ये जिंदगी है, ये रिस्क हसन मिलता है जो हिजरत करता है अल्लाह की राह में, फिर कत्ल हो जाए या मर जाए। तो अगर काफिर की जिंदगी साबित है, मोमिन की जिंदगी बदरजाए औला साबित है, बदरजाए औला साबित है। और मोमिन की हयात अगर साबित है तो अब तो लिल्लाह, अपने दीन पर अपने मजहब पर अपने ईमान पर जरा सा एक नजर सानी की कोशिश कीजिए कि क्या अकीदा है मिल्लत मरहूमा का खत्मुल मुरसलीन के मुतालिक, उनकी हयात के मुतालिक क्या ख्याल है, उनकी अबदियत के मुतालिक क्या ख्याल है। बात यह है कि मैं किससे पूछूं कि अबदियत के मुतालिक क्या ख्याल है जो अजलियत को न जाने। अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी का जो मुनकिर हो, कुन तो नबीयन वल आदम बैन अल माए वत्तीन की हदीस को जो न माने, मैं उससे और क्या तवक्को कर सकता हूं। वो तो यही तसव्वुर करता है कि 11 हिजरी में जमीन यसरब में वो महवे ख्वाब हो गए और अब वो नहीं, उनकी सुन्नत जिंदा है। ये तर्ज तहरीर है, सुन्नत नबवी को जिंदा समझने वालों के लिए क्या हर्ज वाकई होता है अगर वो हयात खातम पे गुफ्तगू ही कर लें, माने नहीं गुफ्तगू कर,
मगर बड़ी अजीब बात है कि जो इंसान दानिस्ता पस्तियों में जाए, जो दानिस्ता पस्तियों में जाए, उसको कैसा उभारा जाए बुलंदियों तक पहुंचने के लिए। जो नबी की मेराज का तस्करा ना करे, उसको अपनी मेराज की क्या फिक्र होगी। नबी की मेराज अहम तरीन मसला रिसालत नहीं, इस्लाम के ताल्लुक से अहम तरीन गुफ्तगु नहीं, अंबिया मुरसलीन के ताल्लुक से खुलासे मआजिज़ अंबिया, मोजज़ात का खुलासा, सबका मजमुआ मेराज। मेराज फकत यही नहीं कि आसमानों में खर्क इल्तियाम हुआ, चांद अपनी जगह से हट गया, सूरज ने अपनी जगह छोड़ दी, ये नहीं, नहीं मालूम नहीं क्या दुनिया समझती है। बहरहाल इकबाल तो ये कहते हैं, नावक है मुसलमान, हदफ उसका सुरैया, नावक है मुसलमान, हदफ उसका सुरैया है सिर सरा पर्दा जा नुक्ता मेराज। तू मानिए वन्नजम ना समझा तो अजब क्या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वन्नजम इज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम व मा गवा व मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू युहा व हुवा बिल उफ़क़िल आला थुम्मा दना फतदल्ला फकाना काबा क़ौसैन औ अदना। तू मानिए वन्नजम ना समझा तो अजब क्या, है तेरा मदो जज़्र अभी चांद का मोहताज। तू अपने मदो जज़्र की भीख तो चांद से मांग रहा है। कौमों के अफकार में मदो जज़्र उनके रूहानी पेशवा की जिंदगी से आते हैं। मेराज, अरे कम अज कम इकबाल के पैगाम को आम करते हैं, इकबाल ही को तो पढ़ डालिए। कुरान की आयतें समझ में नहीं आती, अरबी में है। इकबाल तो अरबी में नहीं कहता है ना। किस शान से इकबाल ने मेराज को हल किया। यह मसला वाकई काबिल फिक्र है। इकबाल ने कहा सबक मिला है यह मेराज मुस्तफा से मुझे, सबक मिला है यह मेराज मुस्तफा से मुझे, है आलम बशरियत की जद में है गर्दन, के आलम बशरियत की जद में है गर्दन। यह कायनात तभी ना तमाम है शायद, क्या रही है दमाओ दम सदाओ कुन फयकुन। यह फिक्र है उस शायर की, फिक्र है जिसको आप अपना हकीम उम्मत समझते हैं। सबक मिला है ये मेराज मुस्तफा से मुझे कि आलम बशरियत की जद में है गर्दू, यानी मेराज खतनी मर्तबत ने मकाम बशर को बुलंदी अता की। चजाए के मुस्लिम, चजाए के मोमिन, चजाए के मुत्तकी जितनी बुलंदियां हैं वो उसी मेराज से वाबस्ता हैं, उसी मेराज से वाबस्ता हैं। और यही वह मंजिल है कि मेराज वहां हूं, वहां हूं कि जहां मलक न था, मलक न था। यही तो मंजिल है कि जहां इफ़हाम और तफ़हीम के मौके पर दिल धड़कता है। आदत है इस बात की कि जिब्राइल आए तो रसूल के चेहरे का रंग बदल जाए, आंखें सुर्ख हो जाए, तपो लर्जा मालूम हो, जम्मेलूनी जम्मेलूनी की आवाज बुलंद हो, खौफनाक सूरत रसूल की नजर आए। अगर नाके पर तशरीफ फरमा हो तो नाके के पांव रेती में धस जाए, ऐसा मालूम हो कि कोई बोझ। अब इन मादी चीजों पर नजर डालने वाले, इन जाहिरी कैफियात को देखने वाले क्या हकीकत वही को समझ सकते थे? और अगर हकीकत वही को समझते भी तो अगर मैं ये कहता हूं कि एक वक्त वो भी आया हो कि जिब्रील न थे, और हैरानी होती। इसलिए कुछ सुकूत को मुनासिब समझा गया, क्या ऐसा भी मौका आ सकता है कि जिब्रील न हो और वही हो।
मगर कुरान ने कहा, कुरान ने कहा कि सिदरतुल मुंतहा के पास छोड़ा, इंदा सिदरतुल मुंतहा, और जब ऊपर गए फाओहा इला अब्द ही माओहा, जो हम वही करना चाहते थे हमने वही की। न मलक था, न नामाबर था, न कोई पैगाम का पहुंचाने वाला था, एक अब्द था, एक महबूब था। ये कमाल है मेरा, ये किसका जिक्र कर रहा हूं, ये किसका जिक्र कर रहा हूं, किसी गैर का नहीं, उसी का जिक्र है, उसी का जिक्र है जिसका नाम कलमा है, जिसके नाम की गवाही कलमा है, और जिस गवाही के लिए हर मुसलमान अपने आप को पांच वक्त तैयार पाता है, कलमा है। मगर कभी कलमे की भी तारीफ मालूम है, कौन सा कलमा है? कलमा तैयबा है। कलमा तैयबा की तारीफ क्या है? अलम तरा कैफा ज़रबल्लाहु मसलन कलमतन तैयबतन कशजरतिन तैयबतिन। कलमा तैयबा शजर तैयबा है, असलुहा साबितुन व फरुहा फिस समा, जड़े उसकी मुहकम है, डालियां आसमान में है, ये मेराज। आप एक वक्त के कायल ना हो सके, कुरान हम वक्ती मेराज का कायल है। कुरान हम वक्ती मेराज का कायल है, असलुहा साबितुन व फरुहा फिस समा, उसकी जड़ें मजबूत हैं, मोहकम हैं, उसकी डालियां आसमान में हैं। किसकी मिसाल है? कलमे तैयबा की मिसाल है। क्या मिसाल है? शजर तैयबा की। कौन है शजर तैयबा? यहां से आदम चले, यहां से नूह चले, यहां से इब्राहिम चले, यहां से मूसा चले। शजरतिल्लती सदा मिन्हा अंबियाओहु वंतकबा मिन्हा उमनाओहु, ये वही शजर है जिससे अंबिया को चुना गया, जिससे उमना मुंतकब किए गए, उसी शजर से वो आए कि शजरतहु खैरुश शजर उसरतहु खैरुल उसर इत्रतहु खैरुल इतर नबतत फी हरमिन व बसकत फी करम। ये शजर शजर मुहम्मदी है। जिसने हरम में जगह पाई और रहमत इलाही के साये में वो परवान चढ़ता चला। तो अलम तरा कैफा ज़रबल्लाहु मसलन कलिमतन तैयबतन कशजरतिन तैयबतिन असलुहा साबितुन व फरुहा फिस्समा, हयात हयाते अबदी तूती उकुलहा कुल्लहीन, हर जमाने में यह शजर फल देता है। तूती उकलहा कुल्लहीन, हर जमाने में यह शजर फल देता है। यहां खिजा नहीं है, यहां समर देने के लिए फसल नहीं है, यहां उसके लिए मुरझाना नहीं है, पजमुर्दगी नहीं है। जाहिर हयात को देखने वाले आखिर हकीकत हयात पर भी तो नजर डालें, हकीकत हयात पर भी तो नजर डालें। मोहम्मद अरबी की मेराज इसलिए यकीनन देरे बहसानी चाहिए कि वो हयात है, अबदी हयात पर गवाह है, हमेशा के लिए मेराज है, हमेशा के लिए मेराज है। आपने किताब को अजीब अंदाज से शुरू किया, जब मुकदमा लिखा गया मुरत्तिब की तरफ से तो मुकदमे में इत्तफाकन ये पहला जुमला आ गया पहले सफे पे, कुछ सत्रों के बाद ये पहले सफे पे ये जुमला आ गया कि डॉक्टर इकबाल ने अपने रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट में इस वाकये को बयान किया कि एक बहुत बड़े सूफी ने यह कहा कि रसूल फलकुल अफलाक पर मेराज में गए और फिर वापस आ गए, मैं जाता तो वापस ना आता। ये मुकदमे में तो लिखा मगर सारी किताब में सराहत न की। सबसे पहले तो यह चाहिए था कि नाम दिया जाता कि वो कौन बुजुर्ग थे, कौन बुजुर्ग थे कि जिनके अना में यह जोर था कि ऊपर जाता तो मैं ना आता। वो गए और आ गए, बस गए और आ गए,
यानी उनके पास वो जाना और आना चूंकि वक्ती था, असरी था, जमानी था, कुछ देर के लिए था, इसलिए इनके जज्ब की कैफियत को ठेस लगी। मुकाम मैं तो हमेशा वहीं रहता, दरे हबीब पे रहता, मगर इनको नहीं मालूम था कि मेराज वहां रहना नहीं है। मेराज उस मंजिल पर बुलाना है कि जिस मंजिल से फिर सैर करवाना है। सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही मिनल हक इलल हक। चले चलो, चले चलो, फिर माल हक चलो, हक के साथ चलो, खालक में चलो, एक एक मंजिल से गुजरते चलो और अल्लाह के बंदों को उसी मेराज की तरफ हिदायत करते चलो। ये काम सूफी का नहीं है। और हाँ, पैगंबर भी जाते और रुक जाते अगर मोहम्मद अरबी भी सूफी होते, लेकिन किसी किताब में कतनी मर्तबत को सूफी नहीं कहा। होगा बहुत बड़ा ओहदा, बहुत बड़ी बात होगी, मगर एक अजीब बात यह है कि खत्मी मर्तबत सूफी नहीं है। और कुरान मजीद की मुसलसल आयतों की तिलावत करने के बावजूद मजजूब न थे। ये सब हमारी हालतें हैं, हमारी हालतें हैं, और उसके मुख्तलिफ खवास हैं, उसके मुख्तलिफ खवास हैं कि जिस पर गुफ्तगू की फिलहाल जरूरत नहीं है। मकाम है नबूवत बहुत बुलंद है, मकाम नबूवत बहुत बुलंद है। अगर कोई सिर्फ इतना कह दे कि मैं जाता तो वापस ना आता, तो जाहिर है मोमिन को जब उठा लिया जाता है, अल्लाह यतवफ्फल अनफुस हीना मौतहा, अल्लाह नफ्सों को उठा लेता है, तो फिर वापस नहीं भेजता, फिर वहीं रहती है। जिस काम के लिए उठाया गया, उसको बुलाया गया ऊपर, फिर वहीं रहती है। तो यहां गुफ्तगु मुकदमे में तो हुई, मगर जब सिलसिले रिसालत पे गुफ्तगु हुई तो इतना अहम वाकया रह गया। और एक अजीब बात है, और बहुत से अहम वाकयात रह गए। जहां जहां एक बातिन झलक रहा था, जहां जहां नूर नजर आ रहा था, जहां जहां तजल्लियां मिल रही थी, जहां जहां हक के फ्लैशेस नजर आ रहे थे, उसको नजरअंदाज करने की कोशिश की। वरना अगर मेराज से अबदियत का पता चलता तो आपको यूनिवर्सिटी के तलबा के लिए तो इस मसले को तो लाजिम बना देना है कि मेराज के सिलसिले में दुनिया अबदियत मोहम्मद पर गौर करे। भाई बहुत गौर से सुनिए, अबदियत मोहम्मद पे गौर करे, इसका एप्लीकेशन क्या है, इसका इंतबाक क्या है, इसका इतलाक क्या है, कौम को इससे क्या फायदा है। कौम को फायदा यह है कि कौम को समझाओ, कौम के नौजवानों को समझाओ कि तुमको मरना नहीं है। अगर वाकई कौम को जिंदा रखने की कोशिश करना है तो इस कौम के एक एक बच्चे को बतलाओ कि मौत तुमको नहीं मारती, मौत फकत नकले मकान का नाम है, यहां ने आगे चलेंगे दम लेकर। इन बच्चों को समझाओ कि तुमको जीना है, और वही कौम तरक्की भी कर सकती है जिस कौम को इसका यकीन हो कि उसके लिए अबदी जिंदगी है, अबदी जिंदगी। जब इस्मत की गुफ्तगु आती है तो पूरी कौम मासूम बनने को तैयार है। और जब हयात पर गुफ्तगु आए खत्मी मर्तबत के, तो उसी अंदाज में पूरी कौम को हयात का दर्श क्यों नहीं दिया जाता। कितना बड़ा मसला है कि एक एक बच्चे को, एक एक जवान को, एक एक तालिबे इल्म को यह कहा जाए कि तुम अपनी कुव्वत दर्राका से काम लो, कुव्वत आकिला से काम लो। अगर उसका एक अमली पहलू भी रह गया तो जी जाओगे कयामत तक जियोगे। अगर अफलातून जी सकता है, अगर सुकरात जी सकता है, अगर अरस्तू जी सकता है, और अगर इस तरह से कांट हीगल लेट्से जी सकते हैं, और अगर इस तरह से एक मुसन्निफ यह लिखता है कि जब मैं अपने किताब खाने में बैठता हूं तो तमाम मुसन्निफीन की रूहें मेरे इर्द गिर्द जमा हो जाती है। कहीं से मैकॉले बात करता है, कहीं से जॉनसन बात करता है, कहीं से टेनिसन बात करता है, कहीं से वर्ड्सवर्थ बात करता है। यह नसरानी तो यह सोचे, मगर अंबिया के मानने वाले हर नबी को मुर्दा जाने। Allahu Akbar Allahu Akbar
किताब खाने में बैठने के बाद एक एक की रूह से यह और हम कुरान की हुज्जत के बाद इस तहदीद और इबादना मेरे बंदों का तस्करा करो, मेरे बंदे अय्यूब का तस्करा करो, मेरे बंदे ज़िलकिफ़ल का तस्करा करो, मेरे बंदे इस्माइल का तस्करा करो। तस्करा इन बुजुर्ग से पूछो अल यसा की तारीख क्या है, अलिफ लाम ये सीन आइन कुरान ने पैगंबरी दी है इसको, किस दौर में थे, क्या मकसद था, पूछूं ज़िलकिफ़ल की तारीख क्या है। कुरान मालूम नहीं कितनी मर्तबा जल्दी में तिलावत की मंजिल तक पहुंच जाता है, मगर अल्फाज से मानी तक भी पहुंचने की किसी ने कोशिश की, और वहां यह जिक्र करो पढ़ो नहीं, पढ़ने और जिक्र करने में कुछ तो फर्क है। बैठो जिक्र करो, इब्राहिम का जिक्र करो, इस्माइल का जिक्र करो, इन बंदों का जिक्र करो। नहीं, वो जा चुके। तो वो अगर वो जा चुके तो फिर आप अपनी जिंदगियों को कैसे संवारेंगे, कहां से हीरो लाएंगे, कहां से आप मॉडल्स लाएंगे, कहां से अपने लिए नसब उलायन लाएंगे, कहां से आप अपने लिए मिसाली नमूने लाएंगे, कहां से आप अपने लिए सिफात हक के मुमसल लाएंगे। मगर यहां फिक्र ही कुछ और, यहां फिक्र ही कुछ और है, और सारे फिक्र का रुझान इस्लामी नजरिए हयात के नाम पर आके थम गया जमहूरियत पे। हमारा निजाम सियासी इस्लाम के तकाजे, जमहूरियत, सबके मशवरे, मेराज अकेले को हुई थी, जमहूर को नहीं। इसीलिए घबरा गए मेराज से, सबको नहीं बुलाया था, अकेले को बुलाया था। बड़ी अजीब मंजिल है, कुरान पुकारता जाए के सूरह हज वही यू कज़बू का, अगर ये सब तुझे झुटला है, वक़्त कज़ब क़ब्लो क़ौम नूह व आद व समूद, क़ौम नूह व आद व समूद, अगर तुमको झुटलाया है तो परेशान न हो, नूह की कौम ने भी नूह को झुटलाया था, आद ने हूद को झुटलाया था, समूद ने सालेह को झुटलाया था, वो कौम इब्राहिम, वो कौम लूत, इब्राहिम की कौम ने झुटलाया था, लूत की कौम ने झुटलाया था। फामलाई तो मैंने मोहलत दे दी, सुम्मा अखस्तो हूं कई बक्काना नकीर, और जब बदला लिया है तो पूरी कौम न थी इब्राहिम थे, पूरी कौम न थी नूह थे, पूरी कौम न थी और हूद थे, सालेह थे। आयतें याद दिलाने की जरूरत है मुसलमानों को, अरे इतनी मर्तबा आप तिलावत करते हैं कि आपको तो कुरान याद रहना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व शम्स व ज़ुहाहा, ये पूरा सूरा पढ़ते जाइए। وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها, अल्लाह के रसूल ने कहा अरे खुदा के लिए रहम करो, यह नाका है, तुमने मौजजे से तलब किया था, यह पानी पीने के लिए आएगा, एक दिन के लिए उसको छोड़ दो पानी पीने के लिए। فكذبوه, पूरी कौम ने झुटला दिया, जमहूर ने झुटला दिया। فأقروها, पूरी कौम ने मिलकर नाके को पाय कर दिया, जमहूर ने नाके को पाय किया। فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا, अल्लाह अक्सरियत को नहीं देखता, पूरी कौम पर अज़ाब आया, पूरी कौम तबाह हो गई। वला यखाफ़ उक़बाहा, खुदा को किसी का ख्याल नहीं है कि अब इसके बाद इस कौम का अंजाम क्या होगा, इसके बाद इसका नतीजा क्या, कोई फिक्र नहीं है, कोई ख्याल नहीं।
नो नबी उल आजम अकेले उधर अक्षरियत। खुदा के लिए कससुल अंबिया को तारीख अंबिया को देखिए, ये जमहूर की बातें हमारी समझ में तो नहीं आती। ना आदम के दौर में जमहूर है ना नूह के दौर में। नूह एक मरतबा मुसलसल आवाज देते हैं कि परवरदिगार रात दिन इनको पुकारने के बाद अब थक गया। रब्बी लाउ तजर अल अर्ज मिनल काफरी न दयारा, परवरदिगार अब जमीन में किसी काफिर को चलता हुआ न छोड़। इन्नका इंतजर हूं युजिल्लू इबादका, अगर तूने इनको छोड़ दिया ये तेरे सारे बंदों को बहका देंगे। वला यलदू इल्ला फाजरन कफारा, और ये औलाद भी जो पैदा कर रहे हैं वो फाजर है काफिर है। आपने देखा नुजूल अजाब इलाही के अजबाब में नबी ये उलुल आजम बद्दुआ कर रहा है, रीजन बतलाकर, सबब बतलाकर कि छोड़ता है तो अब जो नस्ल आ रही है फाजर काफिर। आवाज आई, अच्छा अब तूफान आएगा, तो उस वक्त आवाज दी रब्बी फिरली वाले वाले दैया वमन दकला बैती मोमिनन, परवरदिगार मुझे मेरे माँ बाप को बख्श दे और जो मेरे घर में मोमिन दाखिल हो उसको बख्श दे, उसको माफ कर दे, साहिबान ईमान को बख्श दे, मोमिन औरतों को बख्श दे। नूह की दुआ, नूह को फिक्र पहले अपने माँ बाप की है। तूफान आ रहा है, माँ बाप की फिक्र है, साहिब ईमान की फिक्र है, जो इनके घर में आ जाए, नूह के घर में जो आ जाए उसको बख्श दे। नूह के घर में मन दखला बैती मोमिनन, जो मेरे घर में दाखिल हो जाए मोमिन होकर उसको माफ कर देना। और तूफान आया फिर कुछ ना रहा, जमहूर खत्म। इब्राहिम को जमहूरियत ने मंजनीक में बिठा के आग में फेंक दिया, सब के सब दुश्मन इब्राहिम के। मूसा जमहूरियत से घबरा के भागे, रब्बी नजनी मिनल कौमिल जालिमीन, परवरदिगार मुझे जुल्म करने वालों से बचा ले, मिस्र को छोड़ दिया। ईसा अक्सरियत दुश्मन हो गई, जो हशर हुआ आप जानते हैं। कौन सा नबी था कि जिसने अक्सरियत के खिलाफ आवाज बुलंद की, और कुरान वो अक्सर हुम ला याकिलून, वो अक्सर हुम ला यूमिनून, उनकी अक्सरियत ईमान नहीं रखती। और पैगंबर को हुक्म है ला तुते अक्सर मन फिलार युज़िल्लू का अन सबीलिल्लाह, खबरदार जमीन में अक्सरियत की इताअत न करना। ला तुते अक्सर मन फिलार युज़िल्लू का अन सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते से तुझे हटा देंगे ये, अक्सरियत की इताअत न करना। अंबिया के खिलाफ दुनिया खातम आए तो मक्के की सारी जिंदगी में जमहूर मुखालिफ, और मदनी जिंदगी आई तो मदनी जिंदगी में वो क्या इनकलाब आया जहां जमहूर का रंग बदला। मदनी जिंदगी में वो क्या इनकलाब आया कि जमहूर का रंग बदला, बद्र बद्र। अब आओ मुकाबिल में अब लरसते हुए आए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, उहद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, खैबर वो मरहब गिरा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, वो खंदक वो अमर इब्न अब्द बन गिरा ला इलाहा इल्लल्लाह। आपने देखा रंग बदल गया। और फिर इन सब के बाद फिर आवाज आई वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, मोहम्मद नहीं है मगर रसूल, कद कलत मिन कबलिही रसूल, इसके पहले भी और रसूल आ चुके, अफहिम माताउ कुतिल, अब ये मोहम्मद मर जाए या कत्ल हो जाए, इन कलब तुम अला आकाबिकुम, तुम जिस रास्ते से आए थे उसी तरफ वापिस जाओगे।
وَمَنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا, جو واپس چلے جائے اسلام سے وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ, اللہ شکر گزار بندوں کو بدلہ دے گا. کتنے تھے شکر گزار بندے؟ قَلِيلٌ مِّنِّي عِبَادِي الشَّكُورُ, میرے بہت کم بندے شکر گزار, اکثریت شکر گزار بھی نہیں ہے. یہ قرآن پڑھتے جا رہا ہوں, قَلِيلٌ مِّنِّي عِبَادِي الشَّكُورُ, میرے بہت کم بندے شکر گزار ہیں. جمہوریت, جمہوریت قرآن کہتا ہے, کسی مقام پہ ہے قرآن, فقط ایک آیت نکال لی, وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ, ان سے مشاورت کرو, مشورہ کرو. آیت پوری یاد ہے, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ, کیا رحمت تھی اللہ کی کہ آپ کے دل کو اس نے مائل کر دیا ان کی طرف, ورنہ سنخیت الگ تھی, سنخیت الگ تھی. لو کنت فظاً غلیظ القلب, اگر آپ کی طبیعت میں درستی ہوتی اور اگر آپ سختی سے کام لیتے, لن فظو من حولک, یہ تیرے پاس سے بھاگ جاتے. وعفو عنہم, بخش دے, معاف کر, معاف کر. فاستغفر لهم, ان کے لیے طلب مغفرت کر. وہ شاور ہم فلام, ان سے کچھ باتیں پوچھ لیا کر. وہ ایزا ازنتا, اور جب تو طے کر لے, فتوکل علی اللہ. سارے علماء نے لکھا ہے, مفسرین نے, کہ یہ پیغمبر کو دل جوئی کا حکم ملا تھا. دل جوئی تشریح نہیں ہے, نماز کا حکم پوچھ کے دینا نہیں ہے, روزے کے احکام مشورے کے بعد نہیں ہے, مشورے کی حدیں ہیں. جہاں دل جوئی ہو, کہاں یہ نہ سمجھیں حل لنا من الامر من شئی, سب کچھ آپ کر لیتے ہیں, ہمارا بھی امر میں کوئی دخل ہے. جنگ احد جب کٹ گئے تو رسول سے کہا, آپ نے تفصیل سے کیوں نہیں کہا کہ اگر تم مال غنیمت کے پیچھے جاؤ گے تو دشمن آ کے حملہ کر دے گا؟ حل لنا من الامر من شئی, کیا ہمارا آپ کے امر میں دخل نہیں ہے؟ یظنون باللہ ظن الجاہلیہ, اس طرح سے جاہلیت کا گمان کر رہے تھے اللہ کے واسطے. باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں؟ میں کچھ اور آگے بڑھ جاؤں. آپ نے دیکھا کہ سارا فلسفہ جمہوریت کا, اس لفظ مشاورت کا, تو اقبال کو اتنی عقل نہیں تھی کہ وہ مشورے پہ غور کرتے. کیوں کہتے ہیں اقبال, جمہوریت ایک طرز حکومت ہے جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں, تولا نہیں کرتے. جمہوریت ایک طرز حکومت ہے جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں, تولا نہیں کرتے. کیوں کہا اقبال نے, گریز از طرز جمہوری غلام پختہ کارے شو, کہ از مغز 200 خر فکر انسانے نمی آئے. 200 گدھے مل کے اگر سوچے تو ایک انسان کی طرح نہیں سوچ سکتے. گریز از فکر جمہوری غلام پختہ کارے شو, کہ از مغز 200 خر فکر انسانے نمی آئے. کیا بات ہے, انہوں نے نہیں دیکھا اسے. نہیں, میں ایک اور بات پوچھ رہا ہوں. یہ آخری تاجدار تک, سلطان عبد الحمید کا تک, کیا تصور تھا اسلام میں جمہوریت کا؟ بادشاہ کے بعد اس کا کم سن بیٹا جب بادشاہ ہوتا تو ذل اللہ اور ذل ہمایوں نہیں کہہ کر قرآن کی آیتیں پڑھ کے اس کو سنایا جاتا کہ یہ ڈیوائن اتھارٹی ہے, یہ الہی حق ہے جو آپ کو حاصل ہے. ادھر ملوکیت نے کوچ کیا, ادھر افرنگیوں کا دباؤ پڑا, اور ہم ایک مرتبہ جمہوریت کا نعرہ بلند کرتے ہوئے پائے گئے. اچھائی اتنی ہے کہ اگر آپ اس نعرے میں سب کو اچھا کرنا چاہتے ہیں کہ سب کے سب اچھے ہو جائیں تو بہت اچھا, مگر یہی ہے, یہی ہے کہ قانون قدرت اور قانون فطرت سلیکشن کے لیے, سلیکشن کے لیے ہے,
कानून हमेशा चाहता है चुनते जाओ चुनते जाओ चुनते जाओ। बीज जमीन में डालने से लेके दरख्त के बार बार होकर समर पाने तक समर देने तक सिलेक्शन है, नेचुरल सिलेक्शन। किस जिसको इंतखाब किया, कैसी गिजा दी, फिर कैसे उसको परवान चढ़ाया, वो किस शाख में आया, किस शाख से किस बरगोबार में आया, किस समर में आया, डिवाइन सिलेक्शन है। सबके लिए हुक्म नहीं है, कुदरत का कानून यह है, घुटने नहीं देखते, आंखें देखती, पांव नहीं सोचते, दिमाग सोचता है, सबको एक तरह से नहीं देखा जाता। इसलिए याद रखने के काबिल ये अमर है कि मजहबी अंदाज में इस मसाले को ना सोचो, गुजारिश मजहबी अंदाज में इस मसाले को ना सोचो। सियासत मुबारक, सियासत मुबारक, जो चाहे करो, लेकिन कुरान का नाम लेके जमहूरियत, हदीस का नाम लेके जमहूरियत। वहां तो यह है कि उस हाकिम को ढूंढो जो हुक्म खुदा और रसूल पर चले, हुक्म खुदा और रसूल पर चले, और जो हुक्म न दे खुदा और रसूल के हुक्म के साथ वह फासिक है, काफिर है, बेईमान है। ये कुरान के फैसले हैं, सूरह निसा की आयत है, मन लम यहकुम बिमा अंजल अल्लाह, जो अल्लाह ने नाजिल किया उसके साथ हुक्म न दे, वहां से फिस्क व फुजूर शुरू होता। मगर ये कि एक मरतबा इस्लाम के नजरिए हयात में गुफ्तगू करते करते अवाम को घेर लेना, इसलिए मुफीद नहीं होगा, इसलिए मुफीद नहीं होगा कि कायनात में आज 3 अरब से ज्यादा इंसान बसते हैं, 3 बिलियंस हो गए, उनमें लाखों दहरिए, करोड़ों खुद परस, करोड़ों बुत परस, उसमें लाखों दीन दुश्मन, लाखों खुदा बेदार, अक्सरियत गए, फिर अक्सरियत के साथ अब हम तो एक मरतबा फिर देख डालिए कि ये आवाजें क्या वाकई आलम इस्लाम की तरफ से बुलंद है। हिजाज की शहनशाही को क्या करेंगे, ईरान की शाही को क्या करेंगे, अफगानिस्तान की शाही को क्या करेंगे। सियासी गुफ्तगू नहीं है, मगर तवज्जो दिला रहा हूं कि कहीं फिक्र उलट ना जाए। जहां जहां आलम इस्लाम में शाही आज भी है, वहां है किसी की मजान जो जाके जिल्ले इलाही से यह कहे कि हक आपका नहीं है, हमारा है, है किसी की मजान। तो पता चला कि कभी डंडा आमिर के हाथ में होता है और कभी डंडा जमहूर के हाथ में। जमहूर के हाथ में उस वक्त होता है जब एक मरतबा एक खुला लाइसेंस दे दिया जाए कि जिस तरह से चाहे सोचो। कुरान का तो हवाला मौजूद है, कुरान का हवाला मौजूद है। साहिब ईमान मुराद है जमहूर से, साहिब ईमान मुराद, या अय्युहल लज़ीना आमनू मन यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही, ऐ साहिबान ईमान तुम में से जो मुर्तद हो जाए, या अय्युहल लज़ीना आमनू ला तदख़ुलू बुयूतन नबी, ऐ साहिबान ईमान रसूल के घर में इस तरह से न घुसो, या अय्युहल लज़ीना आमनू ऐ साहिबान ईमान ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी, जब रसूल बातें करें तो उनकी आवाज से अपनी आवाजों को बुलंद न करो। क्या यहूदी किताब में है, मजूसियों से खिताब है, नसरानियों से खिताब है, ऐ साहिबान ईमान खियानत न करो, ऐ साहिबान ईमान लोगों की गीबत न करो, सब साहिबान ईमान ही से खिताब है। और आपको ताजुब होगा, मक्की जितनी सूरतें हैं कहीं या अय्युहल लज़ीना आमनू नहीं है, ये सब मदनी सूरतों से मुताल्लिक, या अय्युहल लज़ीना आमनू सारे मदनी सूरतों में है। सिर्फ अहमदी कमेंटेटर ने एतराज किया है सूरह हज पर कि वो सूरह मक्की है, मगर उस पर मबाहिस बहुत ज्यादा छिड़े हुए हैं कि इसका ताल्लुक मदीने से है, मक्के से नहीं। बरल मैं आपको किसी तवील तकरीर से परेशान नहीं करूंगा, सिर्फ मुझे आज ये बतलाना था
कि यह जमहूर का तसव्वुर सियासत तक अच्छा है, वोट तक अच्छा है, राय तक अच्छा है, इंतखाब तक अच्छा, मगर कुरानी नुक्ते निगाह से हमारा निजाम जमहूर कुरान से, वो निजाम जमहूरी क्या जिसमें खता नहीं, वो निजाम जमहूरी जो मासूम है, वो निजाम जमहूरी जिसको बाकी रहना है। तो इस तरह से निजाम जमहूरी को बाकी नहीं रखा जाता। तरबियत ऐसी हो कि एक एक जवान और एक एक बच्चा उस कमाल को पेश नजर रखे जहां उसकी हयात मुसलसल और हयात फिक्री उसको आवाज देती रहे कि इधर आओ। सबकी तरबियत नहीं होती। समर को देखो, शजर को देखो, फूल को देखो। हमेशा याद रखो कि बाग में जीनत के लिए बेले भी हैं, बड़े बड़े दरख्त भी हैं, छोटे छोटे पौधे भी हैं, कांटों के दरख्त भी हैं, सब्जा भी है। सबके साथ एक सांस सलूक नहीं होता। जीनत है बाग की ये सारे मनाजिर, मगर सबके साथ एक सांस सलूक नहीं किया जाता। बिल्कुल इसी तरह अजीजाने मोहतरम, एक मरतबा कुरानी नुक्ते निगाह से, फिर इस्लामी नुक्ते निगाह से फिर गौर कीजिए। उसके माने ये नहीं है कि हम किसी आमिरियत को दावत दे रहे हैं। कुरान और आमिरियत, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कुरान सिर्फ इतना चाहता है ताबे हुक्म खुदा और रसूल रहो, वरना वो तुम जो कुछ करोगे जिस तरह से भी अमल करोगे ठीक है, लेकिन सुम्मा इलैना मर्जिउकुम, हमारी तरफ आना है तुमको। फनुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, हम बतलाएंगे तुम्हारा अमल क्या था। मैंने गुफ्तगू जरा सी अपनी निगाह में उस मंजिल तक पहुंचा दी है कि जहां जाहिर है कि मैं ज्यादा वक्त न लूं तो मुनासिब है। करबला तन्हा हुसैन और जमहूर, अक्सरियत उधर है, फैसला अक्सरियत का ही है, बयात कर लो। मैं इस्लामी नुक्ते निगाह से गुफ्तगू कर रहा हूं, सियासत नहीं, बयात कर लो। इरशाद फरमाया इन्नी ला अरल मौत इल्ला सआदा वल हयात मा अज़्ज़ालिमीन इल्ला ज़ुल्लन व नदमा, मेरे लिए आज मर जाना सआदत है और जुल्म करने वालों के साथ जिंदा रहना जिल्लत भी है और नदामत भी। जमहूर मुखालिफ, वहां कुरान ने कहा था कि कौम सालेह ने एक शकी को चुन लिया, इज़िन बासाश कहा, एक शकी को भेजा जाके नाके साले को कत्ल कर दो। कुरान ने कहा फक्का जबूहू फाकरूहा, जमा का सेगा, पूरी कौम ने मिलके तकसीब की, पूरी कौम ने मिलके जुबा किया। यहां तो पूरी कौम आ गई थी और हुसैन यही कहते थे अली असगर की लाश को उठाकर, परवरदिगार मेरा बच्चा नाके साले से कम नहीं। अपना अपना मुहासिबा करो इस्लाम के नुक्ते निगाह से कि इस्लाम क्या चाहता है। अच्छी हुकूमत, निजाम कुरान की इताअत, सुन्नत कतनी मर्तबत की इताअत, उनकी पैरवी। ये नहीं कि सब जो कह दें, मैं शायद अगर समझा ना सका तो उलमा को यह कह के समझाऊं कि आलम इस्लाम की जमहूरियत यह तय कर चुकी है कि मूंछ और दाढ़ी को मुंडाया जाए। कोई है रोकने वाला? जमहूर का फैसला है। इराक में देखिए, ईरान में देखिए, अगर उनका अमल शहर है इस्लाम का तो चुप क्यों है? कभी इस सिलसिले में गुफ्तगू बाप ने बेटे से भी न की होगी। जमहूर मुस्लिमीन ने यह तय किया।
किया है कि नीम और यहां रक्स हो। मिस्र को देखो, तुर्की को देखो, ईरान को देखो, जमहूर मुस्लिमीन ने यह तय किया है कि सूद पर तिजारत के कारोबार का इन्हेसार रहे। जमहूर मुस्लिमीन ने यह तय किया है कि अक्लो शुर्ब में कोई पाबंदी ना हो। क्या उनकी राय को दुरुस्त समझा जाएगा? क्या आपके फतावा इसलिए रुक जाएंगे कि अक्सरियत यह चाहती है कि यह रीशो बुरूद न रहे? आप चुप हो जाएंगे? अजीब बातें, जब हकायक में गुफ्तगू होती है कि अक्सरियत का तो अमल यह है, क्या अक्सरियत का अमल इस्लाम है? खुदा के लिए फैसला कीजिए, क्या अक्सरियत का अमल इस्लाम है? क्या मुसलमानों का अमल इस्लाम है? नहीं, सारी कायनात में इस्लाम वो मुजर्रद सिफत है कि मुजस्सम हो तो मुहम्मद हो जाए। मेरी बातें समझ रहे हैं? इस्लाम मुजर्रद है, मुजस्सम हो तो मुहम्मद हो, फकत एक शख्स का अमल इस्लाम। जमहूर का अमल इस्लाम नहीं है, जमहूर रास्ते से हट चुका। अब यह और बात है कि आप बड़ी नफ्सियाती तरबियत दे रहे हो। नहीं, तुम अच्छे हो, तुम कामयाब हो, कामरान हो, तुम्हारी जिंदगी मुबारक है, इसी तरह से चले चलो। मगर उलमा हंसेंगे ये सुनकर कि उनसे अब फतवे का हक भी छीन लिया जाएगा कि जमहूर ने तो ये फैसला कर दिया। जमहूर ने ये तो फैसला कर दिया इसी कुरान से। जमहूर ने यह साबित किया पालवी ने हलाल और हराम की बहस में कि कुरान मजीद ने न किसी चीज को हलाल किया है न किसी चीज को हराम किया। यह सब इंसान की कैफियत पे छोड़ दिया गया है, कुरान के एतबार से सब जायज। यह उनका अमल लिया है जो हर बुक स्टॉल पर रेलवे स्टेशन के मिलेगा, हलाल और हराम। तो आप मान लेंगे क्या रहे हक से दुनिया यूं हट जाएगी? जमहूर मुकाबिल पर है हुसैन, तो हुसैन तय कर लेंगे कि अक्सरियत मेरे खिलाफ है इसलिए बयात कर लें। हुसैन रुख हयात मोहम्मद, हुसैन एक तजल्ली आईना मोहम्मद, हुसैन एक जलवे अबदियत मोहम्मद। हुसैन जिंदा है, दुनिया किसी को जिंदा समझे या ना समझे, हुसैन जी रहे हैं, दुनिया किसी को जीता हुआ पाए के ना पाए, हुसैन जिएंगे कयामत तक जी। और ये उनके जिंदगी की अलामत है ये। क्यों? जहां जिंदगी है जिक्र है, कुरान चीखता रहा जिक्र करो, ये है इस्तेदलाल। कुरान चीखता रहा जिक्र करो इसलिए कि वो जिंदा है। मगर हमने जिक्र करके बतला दिया जिंदगी किसको हासिल है। दिल से जिक्र करते हैं, दिमाग जिक्र में मसरूफ है, कोई ताकत जिक्र से नहीं हटा सकती, कोई ताकत जिक्र से नहीं हटा सकती। ये मेरी गुफ्तगू नहीं, अभी अर्ज करता हूं, शाम दारुसल्तनत है, मुसलमान हुकूमत का दारुसल्तनत है, और मुसलमान हुकूमत उधर कुस्तुनतुनिया तक जा चुकी है, उधर वस्ते यूरोप में कदम गाड़ चुके हैं, इधर सवाहिल अफ्रीका तक आ चुके हैं, उधर सिंध और कश्मीर के इलाके जेरे नगी हैं। और ऐसे जबकि तमाम ममालिक के सुफरा दरबार में हैं, रूम का सफीर है, यहूदियों की हुकूमतों के सुफरा हैं, नसरानी हुकूमतों के सुफरा हैं, रसूल जालूत यहूदियों का आलिम है, नसारा का आलिम है, और ऐसे मौके पर मोहम्मद की नवासियां दरबार में। खुदा न खास्ता
कभी ये तसव्वुर न करें कि मैंने गुफ्तगु में शिद्दत पसंदी अख्तियार की। नहीं नहीं, खुदा गवाह बेदूने माजरत कहता हूं, इसलिए कि माजरत का मुझे हक नहीं है। माजरत वो करता है जो कमजोर होता है। मैं ये कह रहा हूं, एतजार सिर्फ इसी हद तक कि जो कुछ कहा गया वो सिर्फ इसलिए कि अब भी फिक्र का मौका है, अब भी फिक्र का मौका है। किसी की आमरियत की दाद देनी नहीं है, किसी से रिश्ता नाता नहीं है। जो बुरा करता है बुरे अंजाम तक जाता है, मगर कुरानी नुक्ते निगाह में गुफ्तगु है कि इस तरह से एक ऐसी सोसाइटी, एक ऐसे मुआशरे की तख्लीक चाहिए कि जहां आहिस्ता आहिस्ता नेकी तरबियत में आए, और तरबियत पाने वालों से यह कहा जाए कि तुम अपनी हयात अखली को फैलाओ, जियो, जीने दो। फरिश्ता मौत का छूता है गो बदन तेरा, इकबाल। फरिश्ता मौत का छूता है गो बदन तेरा, तेरे हयात के मरकज से दूर रखता है। अपने बच्चों को यह समझाओ, जीने के तरीके बतलाओ, ये किन मसाइल में आकर उलझ गए हो। फरिश्ता मौत का छूता है गो बदन तेरा, तेरे हयात के मरकज से दूर रखता है। जिंदगी चाहिए हमको, जिंदगी चाहिए, हम जीना चाहते, हम जीना चाहते हैं, तो जिएंगे उनकी मोहब्बत में जो जी रहे हैं। जिएंगे उनकी मोहब्बत जो जी रहे हैं। शाम के दारुल खिलाफा में रास्तों पर 5 लाख तमाशाई है। मोर्रकीन ने यह अदब दिया है, 5 लाख तमाशा। मरकज है, मरकज है इस्लामी सल्तनत का, 5 लाख तमाशा है। सैदानियों को जाने के लिए रास्ता नहीं मिलता है, एक मकाम पर रुके तो घंटों रुक गए, उस मकाम का नाम है बाबू साहब। कई घंटे रुक गए, तमाशाई अपने हुजूम को कम नहीं करते, और उधर से यह आवाज, लाओ कैदियों, लाओ कैदियों। आप इतने बीमार से किसी ने पूछा कहां जहमत गुजरी? करबला का नाम नहीं लिया, कूफे का नाम नहीं लिया, एक आह की और कहा अश्याम, अश्याम, अश्याम। उस शाम में आए जहां सब कलेमा गो मगर अक्सरियत तमाशे के लिए जमा, और ऐसे या अली कहते हुए नबी वादियां उतरी, रस्सियों में कस लिया गया, दरबार में पहुंचाया गया। कल तक ये गुफ्तगु थी, जायजा शुरू हुआ, मन हाजे ही वो, मन हाजे ही वो, मन हा। एक बीबी कनीजों के हलके में दूर जाके बैठ गई थी, कनीजों के हलके पर नजर पड़ी। यजीद ने कहा मन हा दहिल मुतकब्बिरा, ये मगरूर औरत कौन है? दिलों पर हाथ रख, रुलाना नहीं चाहता हूं। अगर कोई अजनबी है मेरे तरीके फिक्र से, तो मैं वाकई उनसे अर्ज करूंगा कि मकसद फकत इस्तेमा है कि आप सुन लें। मन हाज हिल मुतकबरा, यह मगरूर औरत कौन? दरबार में सन्नाटा हुआ, कौन जवाब दे, कौन जवाब दे? एक ने दूसरे को देखा, और एक मरतबा वो बीबी सर्वकत खड़ी हो, कौन नाम बताएगा? मैं नाम बताऊंगी, ज़ैनब हूं। कूफे
मुझे के दरबार में जो शाहजादी चुप थी, रास्ते में चुप थी, मक्तल में चुप थी, शाम के बाजारों में चुप थी, अब जलाल का वक्त आया। जैनब का जलाल या शाम के दरबार में या नाना के रोजे पर। जब वापिस गई है कहा मुझसे नाम पूछ, मैं जैनब। जैसे ही शहजादी ने कहा मैं जैनब, उसने